Next part of today's class is मदर टिंचर। और मदर टिंचर में आज हम कर रहे हैं जस्टिसिया एडहोटोडा। जस्टिसिया मदर टिंचर is a very effective mother tincture, especially in all acute catarrhal conditions of the respiratory tract, especially when it is used in the beginning. तो रेस्पिरेटरी सिस्टम के कैटारल कंडीशंस यानी कि इन्फ्लेमेशन ऑफ द इनर मोस्ट लाइनिंग ऑफ द म्यूकस मेम्ब्रेन, थ्रोट, नोज, ट्रेकिया, ब्रोंकस, इन सब की जो इन्फ्लेमेशंस है वो क्या करेगी ये मेडिसिन। यानी कि जैसे मैंने आपको बताया था, मदर टिंचर्स जो है ये प्रूविंग में जो सिम्टम्स आते हैं उसी के बेस पे काम करती है। ये जो मटेरिया मेडिका हमारा जो कॉमन मटेरिया मेडिका है उसी के बेस पे दी जाती है। यहाँ पे जो ड्रग्स हैं वो जैसे बायोकेमिक में कुछ अलग था ना थ्योरी उनकी, वो सब नहीं है। और ये मेडिसिन्स जो होती हैं ये ऑर्गेनो स्पेसिफिक होती हैं। जो ऑर्गन जो सिस्टम की स्पेसिफिक हैं उसकी बहुत सारी कंडीशंस को ये मदर टिंचर्स क्योर करने में कैपेबल रहती है। तो ये जस्टिसिया जो है इस मेडिसिन की इंडिकेशंस होती है इरिटेबल, सेंसिटिव टू एक्सटर्नल इम्प्रेशंस, ठीक है। हॉट एंड हैवी हेड, hot, full and heavy head, lacrimations with coryza, profuse, fluent with constant sneezing, loss of smell, loss of taste with cough and coryza। इसकी जो खांसी है खास करके ये खांसी में यूज़ की जाती है, कफिंग में यूज़ की जाती है। कफ arises from the sternal region. Patient will have hoarseness of the throat, larynx is very painful, cough is spasmodic cough, paroxysmal cough। paroxysm किसको बोलते हैं? एक बार खांसी आई आई आई, अब कुछ देर तक नहीं आई, फिर से खांसी आई, ठीक है। paroxysmal cough होती है with suffocative obstruction of the respiration, सांस रुक गया ऐसा लगता है। कफ विद स्नीजिंग, खांसी भी है और स्नीजिंग भी हो रही है, ये खास सिम्टम है इसका। सीवियर डिस्निया विद कफ, टाइटनेस अक्रॉस द चेस्ट, अस्थमेटिक अटैक्स, कैन नॉट एंड्योर क्लोज वार्म रूम, वूपिंग कफ लाइक कंडीशंस, ठीक है। तो अब इन चीज़ों को हमने पढ़ लिया। अब इसको समअप करें तो क्या कि रेस्पिरेटरी सिस्टम में पेशेंट क्या फील करेगा, क्या एक्यूट कैटारल कंडीशंस, कोई भी कोल्ड हो जाए, कफ हो जाए तो कैटारल कंडीशन तो बन गई ना, उसमें ये मेडिसिन बहुत इफ़ेक्टिव है क्योंकि एक्यूट में ज़्यादा काम करती है ये दवाई। क्रोनिक में भी करती है लेकिन एक्यूट में ज़्यादा। यहाँ तक कि अस्थमा में वीजिंग के साथ जहाँ ब्रेथलेसनेस है वहाँ भी ये मेडिसिन बहुत इफ़ेक्टिव है। ड्राई कॉफिंग में ज़्यादा इफ़ेक्टिव, चेस्ट में कंजेशन है लेकिन एक्सपेक्टोरेट कर नहीं पा रहा है पेशेंट, तो पेशेंट तो यही बोलेगा ना कि वो ड्राई कॉफिंग है। लेकिन अगर एक्सपेक्टोरेशन हो तब भी ये काम करती है, ड्राई है तो ये ज़्यादा इफ़ेक्टिव है मेडिसिन। पेशेंट खांसी करेगा, कफ रेज नहीं कर पाएगा, ठीक है। इस चक्कर में गला उसका टीज करेगा, इसलिए गले को होल्ड करेगा पेशेंट, फट जाएगा गला नहीं तो, ठीक है। कोल्ड के बाद यानी कि सिंपल कोराइजा के बाद में खांसी मोस्टली लोगों को रहती है, उस खांसी में ये मेडिसिन पक्का ही पक्का काम करती है, ठीक है। यहाँ तक कि फर्स्ट स्टेज ऑफ ट्यूबरकुलोसिस में भी ये मेडिसिन बहुत इफ़ेक्टिव है, ठीक है। पेशेंट को अगर एपिस्टेक्सिस है तब भी ये मेडिसिन काम करती है, उन्हें ठीक करती है। यहाँ तक कि एक्सपेक्टोरेशन ब्लडी है
तब भी लिखा गया है कि ये मेडिसिन इफ़ेक्टिव है। मैंने कभी नहीं दिया, मैं कोराइजा के साथ होने वाली कफ में इसका मैक्सिमम यूज़ करता हूँ। खांसी स्पाज्मोडिक, पीरियोडिकल और वूपिंग कफ की तरह होती है। एक बार जब खांसी आएगी तो पेशेंट अवॉइड नहीं कर पाएगा अपने आप को खांसने से, खांसी करनी ही पड़ेगी। सांस रुकने जैसा फील होता है पेशेंट को, सफोकेटिव कफ कहते हैं। और इतनी सारी खांसी से पेशेंट को हॉर्सनेस हो जाएगी, लैरिंजियल इरिटेशन हो जाएगी। ठीक है, कोविड में देखा था ना, लोगों को एनोस्मिया थी, यानी कि लॉस ऑफ टेस्ट एंड स्मेल था। ये इस मेडिसिन की इंडिकेशन है। मैंने काफ़ी लोगों को तब भी दिया था ये मेडिसिन। ठीक है, कंजेशन है तो पेशेंट को हेडेक भी है, फ्रंटल हेडेक पेशेंट को हो जाता है। यहाँ तक कि वायरल कंडीशंस जब होती हैं, जहाँ पे कोल्ड कफ के साथ में फीवर होता है, कुछ लोग कुछ बूंद लेके ही ठीक हो जाते हैं। हमारे पेशेंट्स तो उस खांसी वाली दवाई के फ़ैन हैं, रखते हैं घर पे वो दवाई कि जी वो आपकी ड्रॉप्स वाली दवाई दे दो, कफ कोल्ड तो सारा उसी से कवर हो जाता है, शुरू शुरू में दे दो। तो अर्ली स्टेजेस ऑफ एनी रेस्पिरेटरी इन्फ्लेमेटरी डिजीज, URI LRI में ये बहुत ही काम की मेडिसिन है। ठीक है, मोडेलिटीज़ के रूप में बहुत कुछ खास नहीं है, लेकिन इवनिंग, नाइट एंड डैम्प वेदर एग्रावेशन है, लाइंग भी एग्रावेशन है। ठीक है, पेशेंट को अगर एक्सपेक्टोरेट हो गया है, पेशेंट ने जो फ्लेम है वो बाहर निकाल पाया है, तो पेशेंट को रिलीफ मिलती है। ठीक है, पेशेंट अगर अपराइट सिटिंग है, बैठा हुआ है, तब भी वो अच्छा फील करता है। ठीक है, डोज क्या देते हैं? मोस्ट ऑफ मदर टिंचर्स 10 ड्रॉप पर ऐसे दी जाती है, लेकिन ये मदर टिंचर ओनली 3 ड्रॉप इन हॉट वाटर। हॉट का मतलब वार्म वाटर नहीं है, हॉट, गरम, उबलता खोलता पानी। उसमें अगर बच्चा है 5 साल तक की उम्र का तो ओनली 3 ड्रॉप मेडिसिन, और उससे बड़ा है तो यू कैन इंक्रीज द वॉल्यूम ऑफ वाटर एंड ऐड 5 ड्रॉप्स। कैन बी गिवन 3-4 टाइम्स इन ए डे। 3-4 बार दे दो, पेशेंट को डे फर्स्ट से रिलीफ आना शुरू हो जाता है। और अलोंग विद दैट, अगर आप उसकी मेडिसिन सेलेक्ट कर पाते हैं, जो इंडिकेटेड मेडिसिन है, जो पोटेंटाइज मेडिसिन के रूप में देना चाहें, तो आप साथ में दे सकते हैं। तो मदर टिंचर देने से पेशेंट को टेम्परेरी रिलीफ, जो अभी एप्रोजिम में बात करके आए, उसका उल्टा है ये लॉ ऑफ सिमिलर से ही दी जाती है, ये डिसिमिलर नहीं है। यहाँ पे डिसेंसिटाइजेशन नहीं हो गया है, जैसे एलोपैथिक कफ सिरप से होता है ना, वो नहीं होता इस दवाई से। तो ये एंटीपैथी नहीं है, ये होम्योपैथी ही है। ठीक है ना, तो आप इस मेडिसिन को अपने प्रैक्टिस में यूज़ करो, अपने पास में रखो। मैं समझता हूँ सभी रखते होंगे, और नहीं रखते हैं तो रखना शुरू करो। कफ कोल्ड के सीजन में आप अपने पेशेंट्स को दो और इमीडिएट रिलीफ दे करके उनकी ब्लेसिंग्स लो। ओके, तो दिस वाज ऑल अबाउट टुडेज Materia Medica of Justicia Adha Toda.